हेलो गाइस। आज हम मेरे लैपटॉप के रैम को चेंज करने वाले, जो कि 8 GB का रैम था मेरा ये लैपटॉप का। तो इसमें मैं इसको अपडेट करके 16 GB का करने वाला हूँ। देख सकते हैं मेरा आसूस का लैपटॉप है। देख सकते हैं कि मेरा 8 GB का रैम अपडेट करके 16 GB करने वाला हूँ। अपडेट इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मुझे वीडियो एडिटिंग में एडिटिंग करने के लिए बहुत प्रॉब्लम हो रही है। लैपटॉप बहुत हैंग कर रहा है, इस कारण से आज मैं इसको अपडेट करने जा रहा हूँ। तो देख सकते हैं ये मैंने 8 GB का रैम लिया हुआ है। DDR4 है, 2400 हर्ट्ज़ का है ये। कंपेटिबल कम से कम एक 8 GB का मेरे लैपटॉप में लगा हुआ है, तो और 8 GB का सपोर्टिंग रहेगा तो इसे थोड़ा हैंगिंग प्रॉब्लम नहीं होगा। तो चलिए देख सकते हैं। बढ़िया रैम है। चलिए हम इसको वीडियो काफ़ी लंबा ना हो, इसके लिए हमने काफ़ी स्क्रू निकाल के रखे थे। अब देख सकते हैं हमारा एक इसमें रैम लगा हुआ है जो कि 8 GB का है। एक M.0 का SSD भी लगा हुआ है। देख सकते हैं दोनों बढ़िया फिक्स हो गया है।
देख सकते हैं लैपटॉप स्टार्ट हो चुका है। देख सकते हैं हमारा 16 GB अपडेट हो चुका है लैपटॉप में। ओके गाइस, लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा, इसी तरह हम और भी आपके लिए वीडियो लाएंगे।